बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज जुमे का दिन और मैं सेक्टर 5 के अंदर इस वक्त मौजूद हूँ। सेक्टर 5 में आज हमने 2 प्लाटों का और डिमार्केशन लिया है। बहुत जल्द इस पे भी काम शुरू होने जा रहा है। सेक्टर 5 का A47 नंबर, ये मेरे पीछे जो है डिमार्केशन हो रही है उसकी। ये कॉर्नर का प्लॉट है। इससे पहले हमने वो सामने बना हुआ है A43, जिस पे काम चल रहा है। क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा शदीद गर्मी है। इस वक्त भी मैं धूप में खड़ा हूँ। बहुत यहाँ गर्मी हो रही है और बहुत सख्त किस्म की धूप है, तो मज़दूर वगैरह लेबर जो है वो काम नहीं करती है। उसका काम इस वजह से रुका हुआ है। मगर इसके साथ साथ हमने आज 2 प्लाटों का और पोजीशन ले लिया है। एक तो सेक्टर 3 का A5 नंबर और A47 नंबर, इन 2 प्लाटों का यहाँ आज हमने पोजीशन ले लिया है। बहुत जल्द इसके ऊपर अभी काम शुरू होने जा रहा है। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इन वीडियोस को जो है वो शेयर किया करें, और जहाँ भी जिन दोस्तों के प्लॉट हैं वो अपने पार्टियों को, अपनी जो इन्वेस्टर हैं उनको भी जो है पोजीशन लेके दें, डिमार्केशन लेके दें। और कुछ नहीं, 4 दीवारी एक कमरा बनाएं, और इससे ज़्यादा हम आपसे कोई डिमांड नहीं करते। सिर्फ ये छोटे छोटे काम होते जाएंगे तो इंशाल्लाह आगे जाकर MD स्कीम 1 बहुत तेज़ी के साथ इंशाल्लाह आबादी की तरफ गामज़न हो जाएगी। मेरी आप तमाम दोस्तों से गुजारिश सिर्फ़ और सिर्फ इतनी होती है कि आप इन वीडियोस को शेयर किया करें, और यहाँ अपनी अपनी पार्टियों को, मैं उन हजरात से जो मेरे रियल्टर भाई हैं, मेरी उन हजरात से गुजारिश है कि यहाँ पर जो है अपनी पार्टियों को, अपने इन्वेस्टर के प्लाटों को उनका पोजीशन लेके उनकी डिमार्केशन करा के यहाँ पर 4 दीवारी कराएं, एक कमरा बनाएं, ऑफिसेस बनाएं, ताकि यहाँ आबादी की तरफ हम जा सकें। तो आप तमाम दोस्तों से मेरी वही गुजारिश है, आइए हम सब मिलकर MD स्कीम 1 को आबाद करें। बहुत शुक्रिया दोस्तों। झाड़ी हुई हूँ ना सर, झाड़ी न हो जाए तो पौधा मिनट कम थी।